The earlier order of the lower court was delimited to only 20 people. So, but we are hopeful that on the next date of hearing, the Supreme Court will do complete justice, because in my opinion, a grave procedural unfairness has happened, because the commissioner had not given a report to the district, to the lower court judge. A petitioner moves an application, and before even the notice is given to the Muslim side, the honorable judge passes an order to protect that area, that so-called thing called shivling, which is not there, it is a fountain, and then limiting the namazis to 20. So that trial court order is completely wrong. It is unfair, and we hope that on the next date of hearing, which is going to be held on the 19th, the Supreme Court will recognize the grave procedural unfairness in A, ignoring 1991 Act, B, the Allahabad High Court stay of 1998, C, appointing of the commissioner ex parte, D, ordering and sealing without hearing of the other party. So these are the four things which we hope that on the next date of hearing, the Supreme Court will take note of it. But as I have told you earlier, the order of the trial court is completely wrong, unfair, illegal, which we hope that Supreme Court on the next date of hearing will completely stay that order. So today in Varanasi court also, sir, one of the Ajay Mishra was removed, and they have been given 2 days of time to submit the report to Varanasi court. How do you see this? First of all, I am against that survey. Number one, I was against, when I'm against the survey, I'm also against the appointment of a commissioner. Because you go and ask for a survey and you give a name to the court, and the court accepts that name or order the survey. The lower court has forgotten the 1998 stay. And the honorable judge of the lower court did not even allow the Muslim side to be heard. So that is procedurally completely unfair, that you deny a party to even hear. And then secondly, the commissioner did not even give a report. It is the petitioner who goes to the court and says, oh, Baba mil gaye. And you Muslim side ko sunne bhi nahi dete, aap notice bhi nahi dete, aur aap orders pass kar rahe the, ex party order pass kar rahe the. But lekin sir, videos bhi emerge hue hai. Dekhiye madam, suniye, nahi samjhiye, wo aap ye baat aap court mein jaake boliye fir aap. सुनिए, नहीं, कोर्ट में अगर आपका और मेरा झगड़ा है तो कोर्ट का काम यह है कि प्रोसीजरल फेयरनेस ये होता है कि दोनों को सुनकर कोर्ट कोई फैसला लेता है. और इस मामले में कोर्ट ने सर्वे कमिश्नर को अपॉइंट किया, वो रिपोर्ट नहीं देता है. दूसरी साइड भागती है विदाउट मुस्लिम साइड को नोटिस दिए, और कोर्ट 1 घंटे के अंदर ऑर्डर पास कर देता है कि नमाजियां कम, वो सो कॉल्ड जो फवारा है उसको शिवलिंग उसको प्रोटेक्ट कर दो, पुलिस बिठा दो वहां पर. सुप्रीम कोर्ट इन द इम्प्यून ऑर्डर, सो डोंट गो अलॉन्ग विद इट, दे सेड इन द इम्प्यून ऑर्डर. वो पढ़िए आप, अब ये उसका बाजा मत बजाइए. और एक बात याद रखिए, वजू करना जो है मुसलमानों में रिलीजियस ऑब्जर्वेंस में आता है, तो वजू करने की इजाजत है इसमें. उसको प्रोटेक्ट नहीं करना चाहिए, वजू करना चाहिए वहां पे, ये बोल रहे हैं आप? नहीं, मैं कहां भाई बोल रहा हूँ, आप बोल रहे हो. मैं तो इन कोर्ट का ऑर्डर आपके बोल रहा हूँ. कोर्ट ये बोला कि रिलीजियस यू कैन गो एंड विद ऑल एंड ऑब्जर्व, यू कैन परफॉर्म ऑल योर नमाज विद द रिलीजियस ऑब्जर्वेंसेज. नो, रिलीजियस, प्लीज अंडरस्टैंड, रिलीजियस ऑब्जर्वेंसेज ऑल्सो इंक्लूड परफॉर्मिंग वजू, परफॉर्मिंग अब्लूशन. And the court said in the impugned order, my whole contention was that number one,
दिस होल सर्वे इज कंप्लीटली रॉन्ग. अपॉइंटमेंट ऑफ कमिश्नर इज कंप्लीटली रॉन्ग. इट वायलेट्स 1991 एक्ट एंड प्रोसीजर अनफेयरनेस. हाउ कैन द अदर पार्टी विदाउट इवन दैट सर्वे कमिश्नर गोइंग गिविंग अ रिपोर्ट, हाउ कैन द कोर्ट इवन विदाउट हियरिंग द मुस्लिम साइड इश्यू एन ऑर्डर? सो दैट इज वाई आई एम ऑफ द ओपिनियन दैट होपफुली ऑन 19th व्हेन द सुप्रीम कोर्ट विल हियर दिस, वी होप दैट that the complete Supreme Court will give a complete stay on this order. Shri Krishna Janmabhoomi has and do complete justice. Sir, a similar petition has been moved in Mathura, sir. There the petitioner has requested court to stay to see Shahi Idgah and deploy security there, sir. Well, you should go back when the Babri Masjid title suit judgment was given. While addressing you, all of you, you were there at that point of time. You are witness to what I had said. I had said that that judgment will open doors and similar demands will arise. And now similar demands are being arising now. How you see, sir, a similar kind of issue being raised in Karnataka, sir? They are completely wrong. They are completely wrong, and that is why we hope that on 19th, when this matter will be heard by the Honorable Supreme Court, the Supreme Court will give a complete stay order. I don't know what the Supreme Court would do, but I expect and I hope that the Supreme Court will give a complete stay order and a complete justice will be done, and there will be a full stop to all these issues, because the Supreme Court has said in the Supreme Court judgment of Babri Masjid Ram Mandir title dispute that 1991 Act relates to basic structure of our constitution, and this whole argument which the Sangh Parivar gives, historical wrong. Supreme Court, they should read that paragraph 83. सर, जो हिंदुओं की आस्था है वहां पे नंदी भी मिला है और बोल रहे हैं कि वो शिवलिंग है, उसको मानने के लिए तैयार क्यों नहीं है सर? कौन लाने को तैयार नहीं है? मानने के लिए क्यों तैयार नहीं है? कोर्ट को जाके बोलो ना आप, क्या आप एक बार सुनिए कि आप लोग ये क्यों नहीं दिखाते आपके मीडिया पे? जिस दिन देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी काशी की जो मंदिर को बड़ा खूबसूरत बनाया उन्होंने, उस दिन एक नंदी को वहां पर दफनाने की कोशिश की गई थी. ये कैसा, आपके पास क्या प्रूफ है सर? अरे अरे, आपको दिखाएं क्या? हम बताएं आपको वो नंदी अभी जो वहां पे है, वो नहीं, मैं उसकी एक नंदी को वहां पर दफनाने की कोशिश की गई. अरे रिपोर्टेड है. आप ऐसा है ना, आप लोग मीडिया में आप लोग भक्त बने हुए हैं, आप लोग दिखाते नहीं है सर. आपको ही दिखता सर हमको? हाँ, हमको हमको दोनों आंख से देखते हैं, हम एक आंख से देखते हैं ना. Sir, All India Muslim Personnel Board, we have learned that it has called an emergency meeting. You are a member of Personnel Board. What we can expect from this meeting, sir? No, I cannot tell you what will come out of the meeting, but definitely the Personnel Board should have called this meeting much earlier, and now a meeting has been called. So let us wait. I cannot tell you what will happen in the meeting, but the meeting has been called to discuss about Gyanvapi Masjid and also the Srirangapatnam Jama Masjid issue and various other issues, and we'll hope to see what happens. Gyanvapi Masjid and sir, and other issues also. Sir, Hindi mein wo kar lete hain, jo court ka bhi aaya hai us par aapka kya kehna hai? Is pure masle par aap kafi dinon se bolte aa rahe the, abhi kya aapko isse rahat mili? आप बोल रहे थे ना कहां से मिला? आप जो है कैरावान मैगजीन पढ़िए. कैरावान तो मालूम है. हाँ, 27 अप्रैल 2019, और आपके बिरादरी के जर्नलिस्ट का नाम सुशील कुमार, असद नहीं है नाम उसका, समझे ना? तो उसमें ये लिखा हुआ है, गलत है तो आप उनको भी सू कर दीजिए. तो कहा गया उसमें, रिपोर्ट में कहा गया. अब आप ज्ञानवापी में नंदी दिख रहा फिर उसके ऊपर? नहीं नहीं, ये अरे भाई साहब, ये तो सब ये कहा गया ना, ये सब चीजें हुई बोल के, ये सब चीजें हुई. अब आप उसको नहीं मान रहे तो इसलिए ढूंढ के निकाला आपके आपके आप आपके नॉलेज में इजाफा करने के लिए. सिर्फ एक ही कैरावान वही मैगजीन में. हाँ, ऑन 2 मार्च लोकल रेजिडेंट्स अटेम्प्टेड टू बरी एन आइडल ऑफ द नंदी बुल इन द कंपाउंड ऑफ ज्ञानवापी मॉस्क. ये हरकत हुई, ये हरकत हुई, इसको आप डिनाई मत करिए. सर हिंदी में बोल दीजिए. जो देखिए, आज जो मैं शुरू से कह रहा हूं कि जो लोअर कोर्ट का ऑर्डर है वो इलीगल है, कंप्लीटली इलीगल है.
हम ये उम्मीद कर रहे थे कि आज सुप्रीम कोर्ट उस पूरे ऑर्डर पर स्टे लगा देगा, मगर थोड़ी हमको थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट हुआ है कि वो कंप्लीट ट्रायल कोर्ट का ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने स्टे नहीं लगाई, मगर उम्मीद करते हैं कि आइंदा हियरिंग में सुप्रीम कोर्ट लोअर कोर्ट के ऑर्डर पर कंप्लीट स्टे लगाएगा और मुकम्मल उस पर इंसाफ हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने सर कहा है कि जो जिस जगह पर शिवलिंग मिली है उस जगह को सील किया। नहीं, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा इन द इम्प्यून ऑर्डर, ये लफ्ज आप इस्तेमाल मत करिए, इन द इम्प्यून ऑर्डर का लफ्ज सुप्रीम कोर्ट ने इस्तेमाल किया है और 19 तारीख को हियरिंग है, देखिए क्या होता है। क्या उम्मीद करते हैं सर नेक्स्ट हियरिंग में आपके? नहीं, मैं कैसा बोलूं, मैं कैसा प्रीजज करूं, हम तो उम्मीद कर रहे हैं कि इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट पूरा कंप्लीट स्टे लगा देगा, मुकम्मल इंसाफ होगा सर, क्योंकि फिर उसके बाद छुट्टियां भी शुरू हो रही सुप्रीम कोर्ट को। सर इस मसले पर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने एक मीटिंग कॉल की है, आप मेंबर भी हैं, एजेंडा क्या रहेगा उस मीटिंग का, क्या है थोड़ा तफसील? नहीं, सुप्रीम जो ज्ञानवापी मस्जिद का मुद्दा जो आया है और ऐसे कई मसाजिद हैं वहां पर भी इस तरह के झूठे दावे किए जा रहे हैं और मुल्क में जो नफरत की राजनीति हो रही है, बीजेपी अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए इस तरह के मुद्दों को आगे बढ़ा रही है, तो ये उसमें मीटिंग में जूम पर मीटिंग होगी और उस मीटिंग के बाद जाहिर है मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के स्पोक्स पर्सन आपको पूरा बोलेंगे उसमें क्या तय हुआ, क्या क्या बातें हुई। सिमिलर एक इसी तरीके का इश्यू मथुरा में भी हो रहा है सर, वहां पिटीशन फाइल की गई है, कर्नाटक में भी। देखिए आपको हम शुरू से कह रहे हैं, जब बाबरी मस्जिद का फैसला आया उस वक्त ही मैंने कहा था कि वो फैसला आइंदा इन तमाम चीजों को एक रास्ता दिखाएगा और हम देख रहे हैं आज क्या हो रहा है। बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट ने 91 एक्ट को बेसिक स्ट्रक्चर का हिस्सा करार दिया, मगर फिर भी ये मसला है और ज्ञानवापी के मस्जिद के इशू में आप देख रहे हैं कि कितनी एक प्रोसीजरल अनफेयरनेस की एक मिसाल क्रिएट कर दी गई कि सर्वे कमिश्नर तो मुसलमान साइड तो पूछे ही नहीं, मगर दूसरी साइड पूछती है कि इतनी सर्वे भी हो और इनको कमिश्नर सर्वे कमिश्नर बना दीजिए, ये क्या है ये? और फिर आप सर्वे कमिश्नर रिपोर्ट नहीं देता, दूसरी साइड जाकर कोर्ट को दौड़ते बोलते हैं कि बाबा मिल गए, और कोर्ट जो है मुस्लिम साइड को बगैर सुने आप कहते हैं कि उसको सील कर दो, सिर्फ 20 नमाजी जाएंगे। ये सरासर नाइंसाफी है कि आप मुझे सुनते भी नहीं और ऑर्डर पास कर देते हैं। 1998 का इसी के ऊपर स्टे है हाईकोर्ट का, उसको भी डिसरिगार्ड कर देते हैं आप। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये पूरी कोशिशें की जा रही हैं, हमको जिस तरह बाबरी मस्जिद छीना जाए छीन लिया गया, उसी तरह इस मस्जिद को छीनने की कोशिश की जा रही है। इसी तरह से आपने अभी बताया कि मथुरा का मसला है, श्रीरंगापट्टनम की एक जामा मस्जिद को कहा जा रहा है, मुंबई में हाजी अली दरगाह के ताल्लुक से अनाप शनाप बका जाता है, कर्नाटका में एक 150 साल पुरानी मस्जिद है उसके नए हिस्से को तोड़कर बनाया गया तो वहां पर विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल के लोग पहुंच गए कि नहीं वहां पर मंदिर थी। तो हम उम्मीद करते हैं कि 19 तारीख के दिन मुकम्मल उस लोअर कोर्ट के ऑर्डर पर सुप्रीम कोर्ट स्टे देगी और इन चीजों को खत्म होगा। ये हमने एक तमाशा बन जा रहा है सब। कोर्ट का सर एक तरफ अपने तरफ सही है सर, लेकिन क्या आप नहीं समझते कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए, सर्वे भी हो जाए, अगर सब जो शक है आशंका है वो भी दूर हो जाए? देखिए अब आप दूध नहीं पीना चाह रहे, उसमें पानी मिला के पीना चाह रहे, तो मैं क्या कर सकता हूं? दूध का दूध हो चुका है, अब कोई पानी मिलाना चाह रहा है दूध में तो उनको पकड़िया। जो 1980 में और 90 में जो एक काला दौर जिसको मैं कहता हूं वो दौर वापस ना आए। तो क्या आप ये बोल रहे हैं कि सर वो दौर आ सकता है अगर ऐसा हुआ तो? कौन चाह रहा है, कौन जाकर उन चीजों को उठा रहा है, कौन उठा रहा है इन चीजों को? क्या सऊदी अरब उठा रहा है इन चीजों को? जब सुप्रीम कोर्ट ने कानून बना दिया आप क्यों जा रहे हैं उसमें? आपने कानून बनाया, आपने लॉ बनाया और उसके बाद आप दोबारा मुल्क उस राह पर लेकर जाना चाहते हैं आप लोग? सर मध्य प्रदेश में एक घटना घटी है, हनुमान मूर्ति नीमच की घटना कंडेम करना चाहिए। आप मस्जिद के ऊपर कैसा लगाते हैं किसी और मजहब की इबादतगाह की तस्वीर या मूर्ति? आप कैसे वक्फ की प्रॉपर्टी पर इस तरह की हरकत करते हैं? क्या मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जो अपने आप को बड़ा दावा करते हैं बुलडोजर का चलाएंगे बुलडोजर उन लोगों के ऊपर? क्या कर रही है पुलिस, कितने पुलिस वालों को सस्पेंड करें आप?
आप मस्जिद के ऊपर जाकर इस तरह की मस्जिद को डेसेक्रेट करते हैं, उसकी बेहरमती करते हैं, मस्जिद को बल्कि मस्जिद को जलाने की कोशिश की गई, वहां पर खड़े हुए मुसलमानों के गाड़ियों को आपने तोड़फोड़ कर दी, जुलूस की शक्ल में आते हैं और पुलिस उनका इस्तकबाल करती है बारातियों की तरह। सर मतलब 1992 में जो हुआ वो फिर होगा बोल के आप ये अप्रिहेंशन है मेरा, ये मेरा अप्रिहेंशन है सर। मैं खुदा ना खास्ता नहीं चाह रहा हूं होना, मगर जो लोग जिम्मेदार थे उस जमाने के, क्या आपने झूठ नहीं कहा था पूरे देश को कि किसी एक बादशाह ने मंदिर को तोड़कर बनाया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा मंदिर को नहीं तोड़ा गया, क्या आपने झूठ नहीं कहा था ऐसा रिपोर्ट, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा रिपोर्ट एक्सेप्ट नहीं किया। यही मनगढ़ंत झूठ पूरे मुल्क में क्रिएट किया जा रहा है। तो आपका कहना है सर कि ज्ञानवापी जहां मस्जिद है वहां पर कभी मंदिर नहीं था, मंदिर को तोड़कर ज्ञानवापी मस्जिद नहीं बनी है और ये कोई बात नहीं है? मैं ये कह रहा हूं कि 1991 का एक्ट क्लियर है, उसको मानने की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट बाबरी मस्जिद में और राम मंदिर के सिविल सूट में जो आया, उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ने पैराग्राफ नंबर 83 पर जो ऑब्जर्वेशन दी हैं, उसको मानने की जरूरत है, ये बहुत जरूरी है। सर सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा क्लियरली वजू नमाज वहां पे कर सकते हैं मगर शिवलिंग को प्रोटेक्ट करना चाहिए, तो सर इस पे आप क्यों नहीं बोल? शिवलिंग नहीं, इम्प्यून ऑर्डर का वर्ड आप पढ़िए आप लोग, नो एवरीथिंग टू प्रोटेक्ट, इम्प्यून ऑर्डर, यू शुड रीड इम्प्यून ऑर्डर। अच्छा आप बार बार पूछ रहे, आप पूछ रहे, पार्लियामेंट हैज मैंडेटेड इन नो अनसर्टन टर्म द हिस्ट्री एंड इट्स रॉन्ग्स शेल नॉट बी यूज एज इंस्ट्रूमेंट्स टू अप्रेस द प्रेजेंट एंड द फ्यूचर। इसका मतलब ये है कि थोड़ी बहुत जो मेरे को अंग्रेजी आती है कि पार्लियामेंट ने इस बात को अनसर्टन टर्म्स में बतला दिया कि हिस्ट्री में अगर कोई गलतियां हुई इसको आप इंस्ट्रूमेंट के तौर पर इस्तेमाल नहीं करेंगे लोगों को दबाने के लिए जो प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए, ये पढ़ लीजिए बिल्कुल, अगर गलती हुई है क्या हो रहा है फिर, ये क्या हो रहा है, ये जो सुनिए नहीं, 98 में इस पर स्टे है नहीं है, इसी मसले पर 98 का कोर्ट का स्टे है, आप पार्टीज को चेंज करते हैं और आप जो है ये एक रिप्रेजेंटेटिव सूट था वो, अब आप इंडिविजुअल राइट्स को लेकर जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट खुद कोर्ट कर रहा है उस पैराग्राफ नंबर 83 में। अच्छा आप लोग पढ़ते नहीं है, पैराग्राफ 82 पढ़िए, उस वक्त के होम मिनिस्टर ने क्या कहा था 12 सितंबर को 1991 को, टॉलरेंस रेस्पेक्ट फॉर एंड एक्सेप्टेंस इक्वालिटी ऑफ ऑल रिलीजन फेथ्स इज अ फंडामेंटल प्रसेप्ट ऑफ फ्रेटर्निटी। 91 के एक्ट का इंटेंट इससे मालूम होता जो पार्लियामेंट में कहा जाता है, इसमें इंटेंट दिख रहा है आपको क्या है, क्या हो रहा है फिर यहां पर? आप बार बार कह रहे हैं सर कि ये बाबरी मस्जिद के जो पूरा अयोध्या का मसला था उसका ये रिपीट आपको लग रहा है, क्यों ऐसा? 100% रिपीट लग रहा है ना भाई, आपने रात के अंधेरे में मूर्तियां चोरी से रख दी, उस वक्त के डीएम ने मस्जिद को बंद कर दिया, आपने कहा कि सिर्फ पुजारी जाकर पूजा करेंगे, मेरी नमाज से महरूम हो गया। यहां पर भी आपने क्या किया, आपने कहा सिर्फ 20 लोग जाएंगे, वहां पर राजीव गांधी के जमाने में बगैर मुस्लिम पक्ष को सुने 30 पेज का ऑर्डर दे दिए, ताले खोल दिए आपने, यहां पर आप बगैर मुसलमान को फिर सुने, कोई सुना ही नहीं आपने मुसलमान को, हमको हम पार्टी है उसमें, यहां पर आपने पार्टी को सुनते नहीं है, और आप सर्वे कमिश्नर को अपॉइंट करते, सर्वे कमिश्नर को रिपोर्ट भी नहीं देता है, दूसरी साइड भागती है, बाबा मिल गए कोर्ट के पास, और कोर्ट बगैर मुसलमानों को सुने, बगैर कोर्ट का काम ही होता है कि मुसलमान को सुने, कोर्ट का काम ही होता है कि सर्वे कमिश्नर की फाइनल रिपोर्ट दे, मगर कोर्ट दूसरी साइड गई और ऑर्डर पास कर दिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट से मामला सुनने के बाद ही बाबरी मस्जिद का फैसला, मैं आपको लोअर कोर्ट की बात कर रहा हूं, आप कंफ्यूज हो जाते, समझते हैं मेरी बात को आप? सर आपने कहा है कि बाबरी मस्जिद छीन ली गई, आपके शब्द हैं, लेकिन एक एक बात सुनिए, क्यों बोलते हैं हम, अगर 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद को शहीद नहीं किया था कोर्ट का क्या फैसला था बताइए? लेकिन सर अगर सुनिए, लेकिन लेकिन नहीं, अगर मस्जिद को शहीद नहीं किया जाता तो क्या होता, अगर मस्जिद को शहीद नहीं किया जाता तो क्या फैसला आता बताइए मेरे को आप, अगर ताले खोलने से पहले मुझे सुना जाता तो क्या होता था बताइए,
आपने सुप्रीम कोर्ट को सॉलम इन्फॉर्मेशन दिया था कि मस्जिद को हाथ नहीं लगाएंगे, अब तक वो कंटेम्प पिटीशन हियर नहीं हुआ मालूम आपको? मगर जिन लोग सुनिए जिन लोग जी 140 साल से तो लड़ रहे ना सर, क्या लड़ रहे आप, क्या लड़ रहे आप, लड़ रहे तो आप तोड़ देंगे उसको बगैर कोर्ट का फैसला है। जो बाबरी मस्जिद को डेमोलिशन करे कंटेम्प पिटीशन आज तक हियर नहीं हुआ मालूम आपको? वो चबूतरे का कंटेम्प पिटीशन हियर हुआ था जिसमें कल्याण सिंह को सजा हुई थी। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि ये हम मस्जिद को खो चुके हैं, अब दूसरे मस्जिद को नहीं खोना चाहते। सर भारत की न्यायपालिका पे आपको भरोसा है? आपको शक क्यों हो रहा है? क्या आप ये तरह का सवाल आप दूसरे पॉलिटिशियन से पूछते हैं जो मुसलमान नहीं है? हर चीज आप लोग, क्या आप लोग वफादारी का सर्टिफिकेट देंगे मुझे बैठकर यहां पर? आपको भरोसा ही नहीं है, आपको इसमें भरोसा ही नहीं है। मुझे नहीं चाहिए आपकी वफादारी के और उसकी सर्टिफिकेट, मुझे एक भारत का मैं नागरिक हूं, संविधान पर मुझे पूरा भरोसा है, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से ना इतफाक करना मेरा संवैधानिक राइट है, क्योंकि जस्टिस जेएस वर्मा ने कहा था, असदुद्दीन ओवैसी ने नहीं कहा था कि सुप्रीम कोर्ट इज सुप्रीम बट नॉट इनफेलेबल, जस्टिस जेएस वर्मा ने कहा था ना ये बात। तो आगे के लिए सर क्या, खैर कोर्ट का तो 19 को आएगा लेकिन ऐसे मामले आते रहेंगे, तो क्या आप कुछ सजेस्ट करेंगे कि ऐसे जब मैं ऐसे उसको हैंडल किया जाए? मैं इतना ही सजेस्ट करूंगा कि बीजेपी और आरएसएस 1991 एक्ट को फॉलो करें और चाबी ना दें इस चीजों को। ये सब के सब कौन है ये लोग, क्या इनका कनेक्शन आरएसएस से नहीं है? पर अब बीजेपी और आरएसएस को क्यों क्यों नहीं? अरे वाह, अरे अरे आपको नहीं दिख रहा है तो हमको दिख रहा है ना, हमको दिख रहा है। क्या कहा था वो आरएसएस के, वो राष्ट्रीय मुस्लिम मर्ज के जिम्मेदार है, आपने मीडिया में बड़ा बड़ा कैरी किया था आपके चैनल ने, वो खुद वो ऐसा बोल के बता दिए कि ये इन्हीं का कनेक्शन इससे ताल्लुक है इसका। तो बीजेपी और आरएसएस पॉलिटिसाइज करना चाह रही है इसको, आप ये कहना? पॉलिटिसाइज नहीं करना चाह रही है, उससे ज्यादा आगे जाना चाह रही है, जो कल्चरल हिस्ट्री है पूरा उसको इरेज करना चाहते हैं, ये उनका असल मंशा और मकसद है। और इसमें कि कांग्रेस के नेता है वो तो बोले कि दे दो मस्जिद दे दो, कोई है ना वो कोई वो स्वामी है क्या है उनका नाम, कोई आचार्य जी कांग्रेस के हैं वो, भाई साहब मस्जिद मेरी भी नहीं है, मस्जिद ना मेरी माँ की है ना मेरे भाई की है ना मेरे खानदान, मस्जिद अल्लाह के नाम की होती है, क्यों देंगे मस्जिद हम? क्या कांग्रेस पार्टी उनके बयान से इत्तेफाक करती है? देश जोड़ो की बात करते हैं और देश तोड़ो के काम आपका आदमी बोलता है? नहीं, वो दिल बड़ा करने की बात, कब तक दिल बड़ा करेंगे? आप तो हमारा जिस्म ही काट दिए, अब कौन सा दिल बचा है? सर आपको नहीं लगता है कि इस तरीके के जो भावनात्मक मुद्दे हैं, जो जनरली ये बोला गया जन्मभूमि, चाहे कृष्ण मथुरा का इश्यू हो, अयोध्या का इश्यू हो या काशी का इश्यू हो, वहां पर एक मेजोरिटी कम्युनिटी का एक बिलीफ है, उसको दोनों कम्युनिटी को मिलकर उसको सॉल्व करना चाहिए, पीसफुल सोल्यूशन आना चाहिए इसका। देखिए आप दिखाई दी अपनी असलियत, मेजॉरिटी कम्युनिटी का बिलीफ, तो क्या मेजॉरिटी कम्युनिटी का बिलीफ माइनॉरिटी कम्युनिटी के बिलीफ से ज्यादा होता है क्या? हैं? ये क्या बात कर रहे हैं आप? बिलीफ पर चलेगा देश या संविधान पर चलेगा, ये क्या बात है? बिलीफ के ऊपर नहीं चलता देश, मेरी बिलीफ का क्या होगा, मैं आपके चरणों में पेश कर दूं मेरी बिलीफ को, कानून के मुताबिक चलेगा, आईन के मुताबिक चलेगा, संविधान के मुताबिक चलेगा, कोर्ट क्लिफ कहां से लेकर आ रहे इस चीज को? सर लोगों के फैसले को पर आपको ऑब्जेक्शन भी है? हाँ तो ऑब्जेक्शन का इख्तियार है मुझे, मैं क्या बिलीफ की बात कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं मुझे उस पर उनके मुझे इख्तियार है, मैं कहां कंटेम कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कोर्ट का फैसले को गलत है फैसला, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के खिलाफ है, 91 के एक्ट के खिलाफ है, और 98 में उसी इलाहाबाद हाईकोर्ट ने स्टे दिया इसी सेम डिमांड्स पर। एक रिप्रेजेंटेटिव सूट था 98 में, उसको आपने इंडिविजुअल राइट लगा दिया,